ना मुंह खोल करके सांस लेता है, रात को समय खर्राटे बहुत ज़्यादा लेता है और एकदम से खांसी होती है और उठ जाता है, जो हमने पहले भी बात करी। तो यहाँ पर आप क्या करें, यहाँ आयुर्वेद में यदि आप देखें तो सितोपलादी चूर्ण, तालिसादी चूर्ण जैसी चीज़ों से भी आराम होगा। इसके अलावा नस्य का इसका बड़ा अच्छा योग। डियर पेरेंट्स, क्या आपका बच्चा बार बार खांसी करता रहता है? हर थोड़े समय में आप डॉक्टर को दिखाते हैं, खांसी की दवा लेकर के आते हैं और फिर आपको थोड़े समय बाद वापस डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, और इस खांसी से बच्चे के शारीरिक और मानसिक विकास पर भी प्रभाव पड़ने लगा है? नमस्ते, मैं हूं डॉक्टर बख्तियार अशरफी, आपका आयुर्वेदिक पीडियाट्रिशियन। आज हम हमारे चैनल पर बात करने वाले हैं बच्चों में बार बार होने वाली खांसी, उसके क्या वजह होती है, उसके क्या सिम्टम्स या लक्षण मिलते हैं, उसमें क्या आप घरेलू उपाय कर सकते हैं और कब आपको डॉक्टर्स को दिखाना ज़रूरी हो जाएगा। पहली वजह जो बार बार खांसी होने की होती है वो होता है रिकरेंट वायरल इन्फेक्शन। जब बच्चा जो स्पेशली स्कूल गोइंग चाइल्ड होते हैं, जो प्ले स्कूल या इस तरह की जो जहाँ पर गैदरिंग, सोशल गैदरिंग होती है, इस तरह की जगहों पर ज़्यादा जाते हैं, तो वहाँ एक दूसरे से बच्चों में वायरल इन्फेक्शन का ट्रांसमिशन हो जाता है। स्पेशली ये वायरल इन्फेक्शन उन बच्चों में ज़्यादा होता है जिनकी इम्यूनिटी थोड़ी सी लो होती है। इसमें आपको हल्का बुखार मिल सकता है, खांसी के साथ तेज़ बुखार भी मिल सकता है, आँखों में जलन मिल सकती है, बच्चा सुस्त हो रहा हो, कमज़ोर हो रहा हो, कई बार नाक बहना और इस तरह की तकलीफ़ें भी मिलने लग जाती है। वायरल इन्फेक्शन में कोई बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती, बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत नहीं होती है। आप वहाँ पर यदि एलोपैथिक ट्रीटमेंट में देखते हैं तो नॉर्मल बुखार वगैरह के लिए पैरासीटामोल, खांसी के लिए खांसी का जो सिरप होता है वो नॉर्मल सिरप दे देते हैं। मैंने पहले बात करी है, जब बच्चों को इस तरह का सिरप आप ले रहे हो तो स्पेशली डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन के सिरप ना लें, वो बच्चों में काफ़ी नुकसान करते हैं। वहाँ पे आप नॉर्मल दूसरे सिरप जो होते हैं वो ले सकते हैं, अलग अलग नाम से मार्केट में अवेलेबल है। उसमें एम्ब्रोक्सोल, गुआइनफेंसिन तरह के जो ड्रग्स वो मिलते हैं। आयुर्वेद से यहाँ पर आप सितोपलादी चूर्ण, तालिसादी चूर्ण का प्रयोग कर सकते हैं। यष्टि मधु जो है वो डायरेक्ट चूसने के लिए बच्चे को दे सकते हैं। अलग अलग प्रकार की कंपनियों की लोजेंजेस भी मार्केट में आती हैं आयुर्वेदिक, उनका भी आप प्रयोग कर सकते हैं। गिलोय, तुलसी, इस तरह के चीज़ों का प्रयोग करें जिससे कि इम्यूनिटी बढ़ती है। तुलसी सिरप अवेलेबल है मार्केट में, आप उनका प्रयोग कर सकते हैं। गुड़ूची में स्पेशली संशमनी वटी मार्केट में अवेलेबल है, आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। तो आप देखेंगे धीरे धीरे बच्चे की इम्यूनिटी मजबूत होने लग जाएगी और उससे बार बार होने वाला वायरल इन्फेक्शन भी कम हो जाएगा। दूसरी बच्चे में खांसी बार बार होने की एक वजह होती है एलर्जी होना। यदि बच्चों को डस्ट से, पॉलन ग्रेन से, यदि आपके यहाँ पे एनिमल्स हैं तो एनिमल डेंडर जो हवा में उड़ते हैं उनसे, मॉइस्चर से, नमी से, यदि आप ऐसी जगह रहते हैं जहाँ पे बर्फ़ गिरती है तो जिस समय कच्ची बर्फ़ ऊपर से गिर रही होती है, इस समय एलर्जी की वजह से बच्चों में बार बार खांसी होने लग जाती है। ऐसी खांसी जिसमें एलर्जी हो रही होती है उसमें बार बार छींकें आना, सुबह को गले में हल्की सी खुजली जैसा होना, खराश होना, बच्चे की आंखें लाल होना, उसमें आंसू आना, आँखों में खुजली होना और इस तरह की तकलीफ़ें होती है। यदि इस तरह की तकलीफ़ें हो रही है तो आपको समझना है बच्चे को किसी न किसी से एलर्जी हो रही है। उसका सबसे अच्छा ट्रीटमेंट ये होता है कि आप उसे जो एलर्जेन है, जो उसकी वजह है, जैसे मान लीजिए उसे डस्ट से एलर्जी है तो जब घर में झाड़ू लग रही है या डस्टिंग हो रही है तो बच्चे को आप बाहर कर दें, दूर रखें। यदि उसे पॉलन ग्रेन्स वगैरह से है तो वहाँ जाने से रोकें। यदि कोई उसे स्पेशल किसी फूड आइटम से एलर्जी है, यदि आपको नहीं पता है कि एलर्जी है और बार बार बच्चों को इस तरह की तकलीफें हो रही है तो आप उसका एक कंप्लीट एलर्जी टेस्ट कराएं। आज के समय में बहुत ज़्यादा पिंच करने की, हर बार बार सुई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, नॉर्मल ब्लड से वो जांच हो जाती है। उसमें आपको ड्रग, फूड आइटम और इस तरह की सारी चीज़ें, डस्ट वगैरह के बारे में मालूम पड़ जाएगा कि उसे किस से एलर्जी है। कहीं ऐसा तो नहीं आप उसे दही से एलर्जी है, आप उसे बार बार दही खिला रहे हैं, तो इस तरह की चीज़ों का आप टेस्ट करा लें, वहाँ आपको मालूम पड़ जाएगा। इसके अलावा इसमें टेस्ट में IgE कराया जाता है जो कि बढ़ा हुआ मिलता है। इसके अलावा एब्सोल्यूट इओसिनोफिल काउंट कराया जाता है जो कि बढ़ा हुआ मिलता है। यदि ये चीज़ें मिलती है तो वहाँ पर कहीं ना कहीं उसको एलर्जी है। मॉडर्न ट्रीटमेंट में एलर्जी में आप नॉर्मल एंटी एलर्जिक देते हैं, जैसे लिवोसिट्राजिन, सिट्राजिन, मोंटेलुकास वगैरह दे सकते हैं। यदि बच्चा आपका 2 साल से बड़ा है, यदि बड़ा हो गया है 12-15 साल तक का, तो फेक्सोफेनाडिन वगैरह जैसी एंटी एलर्जिक जो हाईली रिकमेंडेड होती हैं मॉडर्न की तरफ से, उनका प्रयोग कर सकते हैं। आयुर्वेद से यहाँ पे आप हरिद्रा खांड का प्रयोग कर सकते हैं। हरिद्रा खांड बहुत अच्छी एलर्जिक राइनाइटिस या शीत पित्त या किसी भी प्रकार की एलर्जिक यदि कोई तकलीफ हो रही है तो उसको रोकने वाली अच्छी मेडिसिन है। खांसी ज़्यादा हो रही है, खांसी की वजह से सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो वहाँ वासा का प्रयोग कर सकते हैं, वासा अवले का प्रयोग कर सकते हैं। जो मैंने पहले बताया सितोपलादी चूर्ण, तालिसादी चूर्ण, टंकण भस्म, इनका भी प्रयोग आप कर सकते हैं क्योंकि सिम्टोमेटिक खांसी में रिलीफ तो आपको तब भी चाहिएगा। और गुड़ची वगैरह प्रयोग करते हैं, इससे इम्यूनो मॉड्यूलेटर इफेक्ट होगा जिससे कि इम्यूनिटी अच्छी रहेगी और वो बार बार होने वाली एलर्जी को भी रोकेगा। थर्ड एक इंपॉर्टेंट वजह होती है दमा, जी हाँ, अस्थमा।
चाइल्डहुड अस्थमा आज के समय में बच्चों की स्कूल एब्सेंट होने का सबसे बड़ा कारण होता है। बच्चों को कमज़ोरी होने लग जाती है, वो खेल नहीं खेल पाते हैं, पढ़ाई में भी ध्यान नहीं दे पाते हैं, उनका शारीरिक मानसिक विकास भी रुकने लग जाता है। जो एलर्जी की तकलीफ की हमने बात करी, जब वही आगे जा कर के और बढ़ जाती है तो कहीं ना कहीं वो अस्थमा का रूप ले लेती है। इसमें भी बच्चे को बार बार खांसी होती है, गले में उसे लगता है कि इसमें कफ अटका हुआ है, वो बहुत कोशिश करके उस थोड़े से कफ को निकालने की कोशिश करता है, और जब थोड़ा सा कफ निकल जाता है तो कुछ समय के लिए तो उसको राहत मिल जाती है, परंतु थोड़े समय बाद में वापस से खांसी चालू हो जाती है। उसे लगता है सीना जकड़ा हुआ है, सांस लेने में तकलीफ होती है। यदि आप उसके पास बैठेंगे तो आप देखेंगे उसको सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज़ें आती है। मैं बैकग्राउंड में अभी वो म्यूजिक दे दूंगा, आपको पता चल जाएगा। इसको व्हीजिंग बोलते हैं मॉडर्न साइंस में। तो ये जो सीटी जैसी आवाज़ें आती है, व्हीजिंग की जो साउंड आती है, ये जनरली अस्थमा में होता है। स्पेशली कब, जब उसके सांस लेने की जो नली होती है वो जकड़ने लग जाए, या वहाँ पर म्यूकस का सिक्रेशन होने लग जाए, या कोई फॉरेन बॉडी वहाँ पर आ जाए। तो जब छोटी पतली जगह से हवा बाहर निकलती है तो वहाँ पर सीटी जैसी आवाज़ें करती है। इसमें इसके अलावा बच्चे का नीला पड़ना भी आपको दिख सकता है, बच्चे का होश में अच्छे से ना रह पाना, मतलब अल्टर्ड सेंसोरियम भी वहाँ पर मिल सकते हैं। यदि इस तरह की तकलीफ़ होती है तो वहाँ पर आपको इसमें भी समझना है कि इमरजेंसी तकलीफ़ हो रही है या रोज़ाना जैसा हल्के फुल्की सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है। यदि ऐसा होता है तो आप वहाँ पर बच्चे को स्टेरॉइड का प्रयोग करें। मॉडर्न साइंस में यहाँ पे इन्हेलेशन किया जाता है स्टेरॉइड्स का, या नेबुलाइज किया जाता है। बुडाकॉट या डिओलिन जैसे जो ब्रांड मिलते हैं जिसमें लिवोसाल्बुटामॉल और इपाटोपियम जैसी चीज़ें होती हैं, ये ब्रोंकोडायलेटर का काम करती हैं, एंटी इन्फ्लामेटरी का काम करती हैं, तो सूजन कम करने का काम करती है। जिससे सांस की नली में जो सूजन हो रही होती है वो कम हो जाती है, सांस की नली थोड़ी सी खुल जाती है और आसानी से ऑक्सीजन का फ्लो बनने लग जाता है। यदि बच्चे को अस्थमा हो रहा है तो आप आयुर्वेद में वहाँ पर इसको तमक श्वास कहा जाता है। तमक श्वास का बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है विरेचन करना। बच्चे की उम्र, उसका वजन के आधार पर आपका जो आयुर्वेदिक पीडियाट्रिशियन होगा वो ये डिसाइड करेगा कि किस बच्चे को विरेचन कर सकते हैं कि नहीं। विरेचन आयुर्वेदिक पंचकर्मा प्रोसीजर का एक पार्ट है, मैं एक वीडियो आगे डाल दूंगा कि विरेचन क्या होता है पूरी तरीके से, आप चाहे तो उसको देख सकेंगे। और इसके अलावा इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट लक्षण मिलता है कि बच्चे को लेटने पर तकलीफ ज़्यादा होती है, वो रातों में उठ करके बैठ जाएगा और खांसने लग जाएगा। इसमें आप मॉडर्न साइंस जो स्टेरॉइड के अलावा एंटी एलर्जिक मेडिसिन भी देता है, जैसे मैंने पहले बात करी मॉन्टेलुकास का प्रयोग करते हैं, मास्ट सेल स्टेबलाइजर होते हैं ये, लिवोसिट्राजिन वगैरह का भी प्रयोग करते हैं। इसके अलावा लिवोसाल्बुटामॉल जैसी चीज़ें जो ब्रोंकोडायलेटर, इनका सिरप भी आता है उसका भी प्रयोग करते हैं। आयुर्वेद में यहाँ पर वासावले का प्रयोग किया जाता है। वासावले बहुत अच्छा ब्रोंकोडायलेटर होता है। इसके अलावा श्वास कुठार रस करके एक मेडिसिन होती है, ये अस्थमा को रोकने वाली बहुत अच्छी मेडिसिन है। श्वास का चिंतामणि रस, श्वास चिंतामणि रस अलग से भी आता है, इस तरह की मेडिसिन का प्रयोग करते हैं। तो ये जो गोल्ड या भस्म वाली जो प्रिपरेशन होती हैं ये बहुत अच्छा काम करती है, परंतु आपको उसके लिए भी अपने आयुर्वेदिक पीडियाट्रिशियन से सलाह लेना जरूरी होगी। फोर्थ पॉइंट एक होता है एडेनॉइड्स। जी हाँ, साइनस या एडेनॉइड्स बन गए, बार बार टॉन्सिलाइटिस होते हैं, या नाक के अंदर बार बार सूजन मिलती है, नाक बंद होने लग जाती है, तो वो भी खांसी का एक बड़ा कारण होता है। इसमें स्पेशली एक लक्षण देखा जाता है, बच्चा रात में सोते वक्त अचानक से उठ के खांसने लग जाता है। ये जनरली पोस्ट नेजल ड्रिप की वजह से होता है। जब नाक बंद रहती है तो नाक के पीछे जो कफ होता है वो गले में चले जाता है, और बच्चे को लगता है उसको चोकिंग हो रही है या उसकी सांस रुक रही है, गला घुटा रहा है, तो ऐसे में वो खांस करके और अपने आप को सही करने की कोशिश करता है। तो यदि बच्चे को सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है, बार बार सर्दी हो रही है पहले, उसके बाद में खांसी होती है, तो वहाँ पे और आप साथ में नॉर्मल जब फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं तो आपको नाक के अंदर सूजन वगैरह मिलती है, गले में सूजन दिखती है, तो वहाँ पर आप ये समझे कहीं ना कहीं एडेनॉइड्स या साइनस की वजह से रेफर्ड खांसी उसको हो रही है। इसमें सिर्फ खांसी का ट्रीटमेंट करने से फ़ायदा नहीं होगा, इसमें आपको गर्म पानी की भाप लेनी पड़ेगी। जैसे हमने पहले भी एक वीडियो बनाया कि नेबुलाइज कब करना है और गर्म पानी की भाप कब देना है। तो भाप देना है तब जब इस तरह की तकलीफ, एडेनॉइड्स वाली तकलीफ हो रही है, नेज़ल इश्यूज़ हो रहे हैं, तो वहाँ पर आपको गर्म पानी की भाप देना होता है। और जब हमने बात करी कि एलर्जिक खांसी हो रही है या दमा, अस्थमा वाली चीज़ें हो रही है, तो वहाँ पे आपको नेबुलाइज करना होगा। इसमें एक मुख्य लक्षण आपको मिलता है, बच्चा ना मुंह खोल करके सांस लेता है, रात में समय खर्राटे बहुत ज़्यादा लेता है और एकदम से खांसी होती है और उठ जाता है, जो हमने पहले भी बात करी। तो यहाँ पर आप क्या करें, यहाँ पर नेज़ल स्टेरॉइड्स का प्रयोग किया जाता है मॉडर्न साइंस में, जैसे फ्लूटिकासोन या मोमेंटासोन तरह के जो नेज़ल ड्रॉप्स होते हैं उनका प्रयोग किया जाता है। शुरुआत में नॉर्मल नेज़ो क्लियर जैसे जो सलाइन नेज़ल ड्रॉप होते हैं उनका प्रयोग किया जाता है, आराम होता है। गर्म पानी की भाप से भी आराम होगा। आयुर्वेद में यदि आप
देखें तो सितोप्लादी चूर्ण, तालिसादी चूर्ण जैसी चीज़ों से भी आराम होगा। इसके अलावा नस्य का इसमें बड़ा अच्छा योग है। यदि आप अणु तेल या षडबिंदु तेल की 2-2 बूंद नाक में रोज़ रात को डाल करके उसको सुलाते हैं तो उसको बहुत आराम होगा और रात में इस तरह से उठने वाला इशू जो है वो धीरे धीरे कम होने लग जाएगा। ऊर्ध्व जत्रुगत विकार की जितनी भी चिकित्साएं आप यहाँ पे करेंगे आपको फ़ायदा होने वाला है। यदि आपको स्पेसिफिक ट्रीटमेंट चाहिए तो मैं नीचे कमेंट में मेंशन कर दूंगा। लास्ट जो पॉइंट है हमारा, जो सबसे इंपॉर्टेंट भी कह सकते हैं, GERD, गैस्ट्रोएसोफेजियल जो रिफ्लेक्स डिसऑर्डर होता है, उसकी वजह से भी खांसी होती है। जी हाँ, इसमें एसिडिटी की वजह से बच्चों को कई बार खांसते खांसते डकार आती है, खाना खाते खाते खांसी होने लग जाती है और मुंह से स्मेल आने लग जाती है। इस विदग्ध अन्न की जो मतलब अन्न सड़े हुए खाने जैसी स्मेल आ रही होती है और साथ में खांसी हो रही होती है। कई बार खांसी में हल्का फुल्का खून जैसा भी आने लग जाता है। खांसते खांसते जो खाना होता है ऊपर का वो मुँह के अंदर भी आ जाता है। ये इस तरह की यदि खांसी मिल रही है तो GERD होगा। टेस्ट में इसमें शुरुआत में इतनी खास ज़रूरत नहीं होती है, हालांकि कई बार एंडोस्कोपी कराई जाती है। ऐसा तो नहीं कहीं पेट के अंदर कोई बड़ा इशू है, छाले हो रहे हैं या कट लग गया है तो उसमें आप एंडोस्कोपी वगैरह करा सकते हैं। नॉर्मल इसमें आप एसिडिटी का ट्रीटमेंट करते हैं। मॉडर्न साइंस में यहाँ पर अलग अलग मेडिसिन से लेंसोप्राजोल, पेंटोप्राजोल जैसी मेडिसिन से उनका प्रयोग किया जाता है। जो सिरप वगैरह भी एंटासिड सिरप आपको जो मार्केट में मिलते हैं, जनरली आप ये देखेंगे मार्केट में गुलाबी कलर के जो सिरप मिलते हैं वो उस तरह के सिरप का प्रयोग इसमें किया जाता है। इसमें कुछ दिनचर्या का आपको सही करना है, जैसे आपको खाने के तुरंत बाद लेटना नहीं है। खाने के बाद यदि बच्चा तुरंत सो जाता है, लेटता है तो इस तरह की चीज़ें ज़्यादा बढ़ने लग जाती है। आयुर्वेद से यहाँ पर आप अगरबत्ती का चूर्ण का प्रयोग कर सकते हैं, कामदूधा रस का प्रयोग कर सकते हैं। खाना खाने को थोड़ा सा टहलाएं, थोड़ी फिजिकल एक्टिविटी होने के बाद में थोड़ा सा हल्का गर्म पानी पिलाएं, उसके बाद उसको आप सुलाएं। आप डेली उसको छाछ का प्रयोग करें। यह नहीं सोचना कि छाछ ठंडी होगी तो खांसी को बढ़ाएगी। GERD को रोक देगी तो GERD की वजह से जो खांसी हो रही होगी उसमें आराम होने लग जाएगा। परंतु ये सब तकलीफ़ें जानने के बावजूद भी, ये सारे ट्रीटमेंट आपको पता होने के बाद भी यदि बच्चा नीला पड़ रहा है, उसको बार बार निमोनिया हो रहा है, उसका वज़न नहीं बढ़ रहा है, उसका चेहरा हमेशा बीमार लगता है, उसे बार बार तेज़ बुखार आने लग जाता है या छाती में बहुत ज़्यादा खड़खड़ की आवाज़ें आने लग जाती हैं, तो आप इस तरह के कोई भी एक्सपेरिमेंट ना करें। सबसे पहले अपने आसपास जो भी पीडियाट्रिशियन होंगे मैं रिकमेंड करूँगा आयुर्वेदिक पीडियाट्रिशियन को दिखाएं, जिससे कि वो सही डायग्नोसिस करके सही ट्रीटमेंट कर सके। इस वीडियो को उन सभी लोगों तक पहुँचाइए जो आपके जानने वाले हैं, जो आपके मिलने वाले हैं, जिनके यहाँ बच्चों को बार बार खांसी होती है और वो बार बार सिर्फ डॉक्टर से डॉक्टर्स बदलते हैं परंतु उन्हें कोई आराम नहीं मिल पा रहा है। इसके बारे में यदि आपको और जानकारी चाहिए तो स्क्रीन पर मेरा नंबर है, आप उस पर बात कर सकते हैं और नीचे कमेंट में बताएं आपको क्या तकलीफ हो रही है। धन्यवाद।